हे गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। गाइस तो फाइनली बोट की तरफ से एक और नया ब्लूटूथ हेडफोन लॉन्च होने वाला है जिसका नाम है बोट रॉकर्स 650। और गाइस ये जो हेडफोन है ना काफी प्रीमियम लुक वाला आपको देखने के लिए मिलने वाला है। गाइस इसमें आपको बोट क्लेम करता है अगर आप इसको 10 मिनट चार्ज करते हैं तो 8 घंटे तक का बैकअप इसमें आप ले सकते हैं। अब आप सोच सकते हैं कितना फास्टली तरीके से ये चार्ज होगा। 10 मिनट में चार्ज करने के बाद में आपको 8 घंटे तक का बैकअप यहाँ पर देने के लिए मिल जाएगा। तो गाइस बने रहिए इस वीडियो में। हम इस नए ब्लूटूथ हेडफोन की डिटेल्स के बारे में बात करेंगे, फीचर्स के बारे में बात करेंगे और लास्ट में आपको इसकी प्राइस भी बताने वाला हूं कि अगर आप इसको खरीदते हैं तो कितना पेमेंट आपको इसके लिए पे करना पड़ेगा। अब गाइस सबसे पहले बात करते हैं इसकी डिजाइन से कि इसकी डिजाइन में हमको क्या देखने मिलता है, क्योंकि इसकी जो डिजाइन है ना काफी अट्रैक्टिव लुक वाली आपको देखने के लिए मिल जाएगी। गाइस जो इसकी डिजाइन है ना काफी प्रीमियम लुक वाली है। इसी सेम डिजाइन में आपको इसमें 3 कलर देखने मिलते हैं, जिसमें कि एक ब्लैक है, दूसरा रेड है, तीसरा ग्रीन है। तीनों ही कलर आपको देखने के लिए मिल जाता है। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग, अपनी पसंद के अकॉर्डिंग इसमें कलर चूज कर सकते हैं। तीनों ही कलर वैसे तो काफी बढ़िया यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। गाइस अगर बात करें इसके साउंड सेक्शन की तरफ तो गाइस यहाँ पर आपको बोट का सिग्नेचर साउंड देखने के लिए मिल जाता है, जिससे कि आपको बोट का सिग्नेचर साउंड मिलेगा और काफी बेस्ट आपको यहाँ पर ऑडियो क्वालिटी, साउंड क्वालिटी देखने के लिए मिल जाएगी। क्योंकि गाइस आपको पता है बोट का जो सिग्नेचर साउंड जो ब्लूटूथ है उनमें है, तो उनमें भी काफी हद तक आपको जो साउंड क्वालिटी है वो काफी बेस्ट देखने के लिए मिल जाती है। अब गाइस नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पर आपको ड्यूअल पेयरिंग सपोर्ट मोड भी देखने के लिए मिल जाता है, जिससे कि आप 2 हेडफोन को अपने एक सिंगल फोन से एक साथ कनेक्ट कर सकते हो और सेम सॉन्ग दोनों ही हेडफोन में एक साथ चला सकते हो, जो कि काफी बढ़िया फीचर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। गाइस इसमें आपको ड्यूअल इको मोड भी देखने के लिए मिल जाता है, जिससे कि अगर आप थोड़ा बेस सुनना पसंद है, थोड़ा आपको लाउड वॉइस सुनना पसंद है, तो गाइस आप नॉर्मल मोड से ड्यूअल इको मोड पर जाइए। वहां पर आपको काफी बेस्ट यहाँ पर साउंड क्वालिटी देखने के लिए मिलने वाली है। गाइस आपने देखा होगा नॉइस का जो भी नया बड्स लॉन्च हुआ है, नॉइस बड्स VS201, उसमें भी आपको ड्यूअल इको मोड देखने को मिलता है। उसमें भी काफी बढ़िया आपको साउंड क्वालिटी देखने के लिए मिलती है। अगर आपने उसकी अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं देखी है तो चैनल पर आपको उसकी अनबॉक्सिंग वीडियो भी देखने को मिल जाएगी। उसका साउंड एक्सपीरियंस है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप देखना चाहते हैं तो लिंक भी मैं आपको नीचे दे दूंगा, वहां से आप उस वीडियो पर जा सकते हैं। फिलहाल इसकी बात करते हैं तो गाइस इसमें अगर इस ब्लूटूथ को आप, इस हेडफोन को आप अपने एंड्रॉइड फोन में यूज करते हैं तो गाइस आप इसमें गूगल असिस्टेंट का यूज कर पाएंगे। और गाइस अगर आप इसको आईफोन में यूज करते हैं तो गाइस उसमें आप इसमें सिरी का यूज कर पाएंगे, जो कि काफी बढ़िया फीचर है। अगर आप आईफोन में सिरी यूज करना चाहते हैं तो गाइस काफी आराम से आप इसमें सिरी यूज कर पाओगे। और गाइस अगर वीडियो को देखते देखते अगर आप यहां तक आ गए हो और चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसी ही वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे। अब गाइस नेक्स्ट बात करते हैं ब्लूटूथ वर्जन की। तो गाइस यहाँ पर आपको बोट ने अभी तक नहीं बताया है कि कौन सा आपको यहाँ पर ब्लूटूथ वर्जन देखने के लिए मिलेगा, लेकिन गाइस ये एक प्रीमियम लुक वाला है, एक प्रीमियम मॉडल है। तो गाइस इसमें आपको ब्लूटूथ 5.1 का एक्सपेक्टेड वर्जन देखने के लिए मिल जाएगा, मतलब कि ब्लूटूथ 5.1 तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलने वाला है। और गाइस इसमें आपको वायरलेस रेंज जो है वो 10 मीटर की आपको देखने के लिए मिल जाएगी। और गाइस अगर 5.1 इसमें मिलता है तो काफी बढ़िया, काफी फास्ट इसकी पेयरिंग स्पीड भी आपको देखने के लिए मिलने वाली है। अब गाइस इसकी बैटरी बैकअप की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको जो बैटरी बैकअप मिलता है वो एक मॉन्स्टर बैटरी देखने को मिल जाती है। इसमें आपको 60 घंटे तक का बैकअप देखने के लिए मिलता है। सिंगल चार्जिंग के बाद में आप इसमें 60 घंटे तक का बैकअप ले सकते हो, और वो 60 घंटे बहुत ज़्यादा होते हैं, बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर आप इसको एक बार सिंगल चार्ज करते हैं तो गाइस आप कम से कम इसमें 2 से लेकर 3 दिन का बैकअप ले सकते हो। अब कोई ऐसा बंदा तो है नहीं जो 60 घंटे तक रेगुलरली इसको यूज़ करेगा। अगर हम जब भी किसी प्रोडक्ट को यूज़ करते हैं तो वही कोई 1 घंटा सुनता है, कोई आधा घंटा सुनता है, कोई 2 घंटा सुनता है। ऐसे कर करके अगर अपन 60 घंटे कब तक कवर कर पाएंगे, इसमें हमको 2 से 3 दिन आराम से लग जाएंगे। मतलब कि आराम से आप इसमें 2 से 3 दिन का बैकअप ले सकते हो। और चार्जिंग टाइम है 1 घंटा, ओनली फॉर 1 घंटे में आप इसको चार्ज करिए और 60 घंटे तक का बैकअप इसमें ले लीजिए। ये फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। चार्जिंग के लिए यहाँ पर आपको टाइप C पोर्ट देखने मिलता है, जो कि फास्ट तरीके से इसको चार्ज कर देगा। और गाइस इसमें आपको काफी बढ़िया फीचर मिलता है, वो है इसको अगर आप 10 मिनट चार्ज करते हैं तो 8 घंटे तक का बैकअप आप यहाँ पर ले सकते हैं, जो कि काफी बढ़िया फीचर है। अगर आप ट्रेवल वगैरह करते हैं, ज्यादा बाहर रहते हैं, आपको टाइम नहीं होता कि 1 घंटा इसको चार्ज करें, तो गाइस आप इसको बस 10 मिनट चार्ज कर लीजिए, आपको यहाँ पर 8 घंटे तक का बैकअप मिल जाता है। और गाइस 8 घंटे का जो बैकअप होता है वो बहुत ज्यादा होता है, वो भी कम नहीं होता है। तो गाइस यहाँ पर आपको बैटरी बैकअप चाहिए बहुत ज्यादा, आप बाहर वगैरह रहते हैं तो गाइस ये जो प्रोडक्ट है आपके लिए काफी बेस्ट है, काफी बढ़िया है। साउंड के मामले में आप भूल जाइए, क्योंकि बोट का जो साउंड होता है वो 1 नंबर होता ही है। अब बस बैटरी बैकअप पर ध्यान दीजिए, बैटरी बैकअप भी काफी बढ़िया आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। मतलब कि अगर आप ट्रेवल वगैरह करते हैं, बाहर रहते हैं, तो आपके लिए सुपर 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 डुपर
सुपर डुपर हिट आपके लिए प्रोडक्ट है। अब गाइस लास्ट बात कर लेते हैं इसकी प्राइस के बारे में कि इसकी प्राइस आपको कितनी पे करनी पड़ेगी अगर आप इसको खरीदते हैं। तो गाइस इसकी जो प्राइस है वो है 3990 यानी कि 3990 रुपये, अप्रोक्स 4000 रुपये का ये प्रोडक्ट है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो कुछ ही दिनों में लॉन्च हो जाएगा, अभी तक डेट कंफर्म नहीं हुई है, लेकिन बोट जो भी लाता है बिल्कुल जल्दी लेकर आ जाता है। 1 वीक या 2 वीक के अंदर ये लॉन्च हो जाएगा। मे बी ये 1 तारीख को लॉन्च होगा, मे बी, मैं बता रहा हूँ, पूरा कंफर्म नहीं बता सकता, लेकिन फिर भी 1 तारीख को अगर लॉन्च होता है तो गाइस काफ़ी बढ़िया है और काफ़ी बढ़िया प्राइस में भी आता है, क्योंकि फ्लैगशिप लेवल का है ये। काफ़ी बढ़िया डिटेल्स है इसकी, काफ़ी शानदार है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया बोट के नए ब्लूटूथ हेडफोन के बारे में। आई होप ये जो डिटेल्स मैंने आपको बताई वो पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को भी लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ऐसी ही वीडियो आपको आगे भी मिलती रहेगी। तो गाइस इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।